पूरा तरह से चैन डैमेज हो चुका है। इसमें नया चैन को डालेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हो ये हमारा TVS का ओरिजिनल है। तो कभी भी डालना है टाइमिंग चेन ओरिजिनल डालना है। तो दोस्तों इसमें 3 गाड़ी का अटैच होता है। ये हमारा जो है इसमें विक्टर न्यू मॉडल जो है उसका टाइमिंग चेन लग जाता है और हमारा TVS इंटोर है उसका भी सेम होता है। तो तीनों गाड़ी का सेम चेन होता है। यहाँ पर ओपन करके बता दें, इस तरह से ओपन कर लेते हैं यहाँ पर। तो इसका रेट भी बता दें आपको क्या रेंज है इसका, यहाँ पर दिखा दें 331 रुपये इसका रेंज है। ये हमारा TVS का ओरिजिनल है। इसको ओपन कर लेंगे, यहाँ पर दिखा दें इस तरह से दिख पा रहा होगा। तो एक बार चैन को मिला के बता देते हैं इस तरह से, ये दिख पा रहा होगा परफेक्ट तरह से है। तो दोस्तों इसको लगा लेते हैं। लगाने के लिए यहाँ पर बता दें इस तरह से लगाना है आपको आसानी के साथ। इस तरह से नीचे को लेना है और ये चैन हमारा यहाँ पर आ चुका है, देख पा